व्लॉग शुरू हो चुका है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको पमेलियन डॉग बोलते हैं ना। ये देखो पमेलियन, ये रहा पमेलियन। हेलो, ये डेली आता है बच्चों के साथ खेलने के लिए। पार्क में वॉक करता है, खेलता है, फिर अपना चला जाता है। ये देखो, और मैं आ गई हूँ बच्चों को खाना खिलाने के लिए। बच्चे खाना खा रहे हैं। पुष्पा है, शेरा पता नहीं किधर चला गया। मैं अभी ढूंढूंगी शेरा को। और वो पमेलियन वो जा रहा है। ठीक है, वहाँ पे आज बच्चे भी बहुत सारे हैं। होली से अगला दिन है, आज 15 तारीख है। और ये हमारा गब्बर, बेला, पुष्पा और शेरा। और बहुत जो लोग डॉग्स को पसंद करते हैं ना, जो लोग डॉग को प्यार करते हैं, जो डॉग्स को समझते हैं ना, वो लोग इस चीज़ को बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि भी जो चेरी है वो भी अब इस दुनिया में नहीं है। चेरी, आप सब लोग भी जानते होंगे चेरी के बारे में, जो अब यहाँ पर नहीं है दुनिया में। तो वो बहुत बड़ी दुखद घटना है ये, क्योंकि इनकी जो लाइफ होती है ना 15-16 साल ही होती है, ज़्यादा लाइफ नहीं होती इनकी। और इतनी सी लाइफ भी कोई इनको चैन से जीने नहीं देता। इंसान की लाइफ तो आपको पता ही है, किसी की 100 साल है तो किसी की 90 साल है, किसी की 80 साल है, 70 साल है। लेकिन इनकी तो 10-15 साल लाइफ होती है। और फिर भी लोग इनको मारते हैं, डराते हैं, धमकाते हैं और इनको परेशान करते हैं। अब मैं इनको दे रही हूँ खाना, और काफ़ी देर से मैं यहाँ पर हूँ। फ़ोन मैंने यहाँ रख दिया है। अब मैं इनको खाना दूँगी। आप लोग अगर डॉग लवर हैं तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना। आपके सपोर्ट के बिना तो सब बेकार है। बहुत मुश्किल से वीडियो बनाती हूँ, अकेले हूँ और अकेले ही सब हैंडल करना पड़ता है। और मैं होममेड खाना देती हूँ इनको, अंडे के साथ इनको रोटी देती हूँ, घी मक्खन लगा के रोटी देती हूँ। सूखी रोटी ये नहीं खाते हैं। दुनिया में इतना कुछ हो रहा है ना, बहुत कुछ हो रहा है दुनिया में। दुनिया अच्छी नहीं है। बेवकूफ़ हैं हम लोग, सच में। हम लोग कई बार बहुत जल्दबाजी में बहुत बड़ी बड़ी गलतियां कर देते हैं, जिसका एहसास हमें बाद में होता है। तब तक हमसे वो गलती और मिस्टेक हो चुकी होती है, तो बाद में हम रिग्रेट करते हैं कि हाँ हमने ये क्या कर दिया। बहुत अफसोस करते हैं, बहुत रोते हैं, चिल्लाते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, लेकिन तब रोने का कोई फ़ायदा नहीं है। इससे तो अच्छा है पहले ही रो लो, पहले ही समझदारी से काम करें तो ज़्यादा अच्छा है। बाद में रोने से अच्छा है कि पहले ही समझदारी के साथ काम किया जाए, सोच समझ के काम किया जाए तो ज़्यादा अच्छा है। अभी स्कूल की छुट्टी हो गई है, शायद मैडमें जा रही हैं। आजकल पेपर चल रहे हैं, तो 2 बज गए हैं। आज मैं 2 बजे के करीब आई हूँ यहाँ पर। काफ़ी शोर होता है यहाँ पे, ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होता है, आप समझ सकते हैं। ट्रैफिक बहुत होता है। होली से अगला दिन है और होली मनाने का बिल्कुल भी मन नहीं है, पता है आपको। ना मैं मनाती हूँ, ना मेरा मन होता है होली मनाने का। जब तक आपका मन खुश नहीं है ना, तो कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि हम कुछ भी काम करते हैं अपने दिमाग से करते हैं। आपके दिमाग में शांति होनी बहुत ज़रूरी है। अगर दिमाग में आपके सुकून नहीं है तो कोई फ़ायदा नहीं है।
मैं तो बहुत तरह के वीडियो बना चुकी हूँ यूट्यूब पर, और अब एआई आ गया है। एआई आने से बहुत ज़्यादा नुकसान है, क्योंकि सब नकल उतारेंगे, असली चीज़ें तो कोई दिखाएगा नहीं। और मैं तो पहले से ही ओरिजिनल चीज़ें, ओरिजिनल वीडियो बनाती हूँ। ना मुझे एडिटिंग करनी आती है, ना मुझे थंबनेल बनाना आता है, तो मुझे कोई लेना देना नहीं है एआई से। और आप लोग इस तरह के झूठे वीडियो देख के लाइक सब्सक्राइब करते हो, और उनके फिर व्यूज़ लाखों में आते हैं। मेरे वीडियो पे कोई लाइक नहीं आता, कोई सब्सक्राइब नहीं आता, कोई कमेंट नहीं आता। वीडियो को वायरल करने के लिए ना हज़ारों लाइक और कमेंट सब्सक्राइब चाहिए होते हैं, ऐसे वीडियो वायरल नहीं होती है। तो यहाँ पर आप देख लो, ये मैंने अंडा, इसके नीचे अंडे हैं, और ये अंडे तोड़ के मैंने इसमें डाल दिए। और ये रोटी है, डब्बा मैंने पूरा भर लिया है, पूरा फुल। और ये अभी बच्चे खाएंगे, मैं ये दूसरा लॉट दे रही हूँ। एक लॉट वो खा चुके हैं, ये मैं दे रही हूँ उनको होममेड फूड। मैं शुरू से ही होममेड फूड देती हूँ। और मेरी ना बॉटल का ना ढक्कन ना कल यहीं छूट गया था, और ये ढक्कन नहीं है मेरी बॉटल पे। मैंने सोचा मैं लेके चलती हूँ पानी और देख लेती हूँ, यहाँ पे हो सकता है ढक्कन मिल जाए। लेकिन अब यहाँ पे गंद इतना है, ये कोई दूसरा ही ढक्कन इस पर लगाना पड़ेगा, मिलेगा नहीं ऐसे कैप। तो पता नहीं किधर वो गिर गया है। बोतल ही चेंज कर दूंगी मैं। बच्चे देखो कैसे यहाँ पे बैठे हुए हैं, और ये देखो लैला, गब्बर। मूस आते हैं यहाँ पे, मूस होते हैं ना, वो चूहे की तरह के होते हैं मूस। उसको क्या बोलते हैं, मूस बोलते हैं, क्या बोलते हैं आपकी लैंग्वेज में? ले जान ले, बेला, बेला आओ। बेला, एक तो ये सुनते नहीं है, पता है बाहर कुछ भी होगा ना ये जरूर जाएंगे। मैं बाहर जाऊंगी, लोग हर तरह के लोग होते हैं ना दुनिया में। देख लो, तुम लोग जब तक डंडे नहीं खाओगे ना तुम लोग अंदर नहीं आओगे। चलो आओ, इधर आओ, ले लाओ। मनी, मनो, नया डॉगी आ गया है। आजा इधर, आजा इधर, रोटी दूंगी, इधर आ ले। सारे बाहर भाग गए, बताओ आपस में लड़ लड़ के। मनी ले, जल्दी आ।
ले मनु ले खा। अच्छा ले ऐसे ही खा ले। कौन आ गया था? नया बच्चा आ गया था है ना। उसमें नया बच्चा था ना ब्राउन कलर का। ये सारे भी ब्राउन ही हैं। खा ले खा ले बेटा खा ले। लैला शेरा बाहर ही रह गया। डॉलर को देखो वहाँ कैसे बैठ गया नाराज होकर के कि मैं मनी से बात कर रही हूँ ना, मनी को खाना दे रही हूँ ना, तो डॉलर को भी वो हो रहा है। मामा है मनु, मामा होता है। ले मैं और ले आती हूँ, रुक जा, रोटी और लेके आती हूँ। इनको अच्छी लगती है रोटी, पराठे, पूरी। मनु ले, रुको अभी मैं आ रही हूँ उधर ही। लो वो देखो डॉलर वहाँ बैठ के देख रहा है। तो सब खेल रहे हैं। कौन आ गया था बाहर? बाहर कौन था? मनु कौन था बाहर? मनु को पता है बहुत अच्छी तरह से मैं कौन हूँ। मेरा नाम आशु है और मैं इनकी मम्मी हूँ। देखो बेला को ये है कि जो मनी खा रहा है मैं भी खाऊंगी। भाई है मनी बेला का। अच्छा बस चलो अब कुछ ही दे दे, मम्मा को खुशी कर दे। मनु कुकू बच्चा, चलो जाओ, चल जाओ, आ जा, आओ डॉलर आओ। क्या हो गया मेरे बेला को? क्या हो गया? हाय मेरा पुष्पा। चलो खाना खाएंगे, चलो लंच टाइम हो गया। आओ मनी ने खाना खा लिया, मनी गया। चलो आओ डॉलर, गब्बर चल आगे तो चल हीरो, चल आओ खाना खाएंगे। आओ आओ चल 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 चलो आ जाओ। आज खाने में क्या है? जानू जान खाना खा रही है। लैला कम। जान वो खा रही है सब्जी रोटी, सब्जी रोटी। जानू खा रही है सब्जी रोटी। हम लोग खाएंगे अंडा रोटी। हम लोग क्या खाएंगे? अंडा रोटी। लैला कम कम। अच्छा हो गया ना, मनी को खाना खिला दिया। मनी फर्स्ट आ गया। नो नो नो। अरे मुझे कैसे तो बड़े प्यारे लगते हैं। मैं तो खुद खाना खिलाती हूँ अपने कुत्ते को। अच्छा हमारे यहाँ पे। अच्छा मुझे कोई कुत्ता नहीं भौंकता, लेकिन पता नहीं किसने क्यों भौंका। वो आपकी सूट देख के कुछ हो सकता है, कुछ कपड़े चेंज कई बार होता है ना, कई बार हम लोग ड्रेस चेंज कर लेते हैं ना थोड़ा सा, तो फिर एक सेकंड तो लगता है उनको पहचानने में। आंटी होती है आपकी, है ना। अब किसकी बारी है? पुष्पा की बारी है। सारे मेरे सूट पे भी अंडा लग गया।
गब्बर को देख जरा, गब्बू को देखो, गब्बू को। जान मैं भी साफ पानी भर दूंगी बेटा उसमें। हाँ क्या हो गया है, बाहर नया डॉगी आ गया था। शेरा कहाँ है? ओए जान खड़ी हुई है, जान खड़ी हुई है। ओ शेरा भी आ गया। खाओ। मैं कह रही शेरा कहाँ गया, शेरा कहाँ गया, भगा दिया उसको हैं? वो तो तुम्हारा फ्रेंड है ना, फ्रेंड होता है ना, शेरा का फ्रेंड होता है ना। हाँ तुम सब ठीक हो? कल रात को कितनी बारिश आई थी हैं? तुम्हारी झोपड़ी गीली हो गई है लैला? झोपड़ी किसकी गीली हुई थी? झोपड़ी भीग गई थी तो कहाँ कमरे में सो जाती है? कमरा खुला पड़ा है ना तुम्हारे लिए, कमरे में सो गए थे? नहीं, इतनी तेज बारिश आई रात को, मैं भी आई, उसके बाद आई है बारिश। तो मैंने कहा इतने तो तुम ट्रेंड हो ही गए हो, चलो तुम्हारा एडमिशन करा देती हूँ। चलना है स्कूल जाना है? चलो स्कूल। कौन से स्कूल चलोगे? वो देखो चूहा घुस गया थैले में, वो पराठा निकाल के खा गया। मैं अकेली क्या करूं? अच्छा हो गया मनी को मैंने पहले रोटी दे दी, मनी खाना खा के चला भी गया है ना बेला। मैं बैठ जाऊं? मम्मा बैठ जाए? चलो आओ सब बच्चे आ जाओ। वो देखो बाहर चला गया एक बच्चा, 1 2 3 4, बाहर कौन गया है? 5 6 7। मनी तो उधर चला गया। ओ जान इधर, इधर आ जा, जल्दी आ जा। ये ले ले, मम्मा चीजी दे रही है, ये ले ये ले ये ले। जानू और नानी बाहर घूम रही है, बच्चे अंदर घूम रहे हैं शेरा। अब तो किसी तो बनती है मेरी, कौन देगा किसी? मैं तो शेरा से ही लूँगी, शेरा से किसी लेगी मम्मा। डॉलर क्या हो गया है, क्या हो गया? चोट लग गई है? ठीक हो जाएगी, तू तो बहादुर बच्चा है ना मेरा। डॉलर शेर बेटा है ना मम्मा का। ये ले डॉलर, ले डॉलर, ले डॉलू, ले ये ले। ओ देख इसने सारा खाना शेरा खा लेगा, नीचे नहीं गिराना, मिट्टी लग जाएगी। पुष्पा मुंह पे क्या हुआ है? इधर आ, इधर आ। ये ले गब्बर, हट पीछे हो, मेरा गब्बर खाएगा। ये मामा होता है शेरा। कौन है? शेरा बच्चों का मामा है। जान कौन है? जान बच्चों की नानी है। बेला कौन है? बेला बच्चों की मम्मी है। ओ मेरा बच्चा, मेरा बेटा। किसने मारा मुंह पे? क्या हो गया है? गोली लेके आऊँगी रात को, सबको खिला दूँगी एक एक गोली। किससे लोगे गोली जल्दी बताओ? डायरेक्ट लोगे, पानी से लोगे, सोडा से लोगे? जल्दी बताओ किससे लोगे गोली? डायरेक्ट खिलाऊँगी पुष्पा को, है ना पुष्पा? किसने मारा है मुंह पे? ये होई राम, खून निकल रहा है। डॉक्टर के पास मैं नहीं लेके जाऊंगी, मैं अच्छा अच्छा खाना खिला के, दवाई खिला के ठीक कर देंगे। हम तो बहादुर बच्चे हैं, है ना? डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत ही नहीं है। हाँ रोज खिलाते हैं, मैं 10-15 साल से खाना खिला रही सबको, सबको जितने भी हैं। मेन गेट पे भी है उधर, उसमें अंडा, मक्खन घी वाली रोटी और अंडा, और फिर बाद में फिर दूध।
ये फिर सूखी रोटी नहीं खाते ना बचपन से, शुरू से ही। मक्खन या घी तो लगा हुआ होना चाहिए। और इनको पूड़ी भी, हाँ लंच टाइम हो गया, इनको पूड़ी भी अच्छी लगती है। शेरा को पूड़ी अच्छी लगती है, शेरा को सब अच्छा लगता है बच्चों को। अंडा लगा के ना, ये देखो अंडा है ना सारा, तो ये सब मिक्स करके अच्छे से, क्योंकि ये सड़क पे रहते हैं तो इनको खाना तो अच्छा मिलना चाहिए, फिर नीचे गिर जाती है, मिट्टी लग जाती है, इसलिए मैं ये भी ध्यान करती हूँ। एक तो उधर चला गया ना ब्राउन वाला, वो उधर बैठता है ना उसके साथ, अपने दोस्त के साथ, वो इनका मामा है। मतलब वो जो वाइट वाली है ना, कहाँ गई जान, पतली वाली जिसको जख्म, हाँ ये जख्म कैसे हो गया? ये कहीं और से आई थी यहाँ पर, तो इसको जख्म हुआ पड़ा था जब ये आई थी, तो 5 साल पहले। तो 2 बार इसने बच्चों को पैदा किया है। तो ये इन बच्चों की नानी है, मतलब वो जान जो है ना, वो इसकी मम्मी है, इसकी बेला की मम्मी है, इसकी मम्मी है, इसकी मम्मी है, और वो जो उधर बैठा है ना मनी, उसकी मम्मी है जान, और बच्चों की नानी है। इनके पापा भी है, उसका नाम मैक्स है, वो उधर अंदर है वाइट कलर का। नाम किसको रखे? हमने रखे, एक ही आवाज़ से एक ही नाम से आ जाते हैं। तारे जमी पर देखो इन्हें, ये हैं ओस की बूंदें। ये मेरा पुष्पा है, लो है। आपको काट के क्या करेंगे, आपको काट के क्या करेंगे? जाओ आप, वो तो चले गए, आप भी जाओ। क्यों काटेंगे? अरे भरोसा तो इंसान का नहीं है, जानवर पे तो भरोसा कर सकते हैं आंख बंद करके, इंसान पे तो खुली आंख से भी भरोसा नहीं कर सकते। गद्दार कहीं के, काटेंगे तो नहीं। आपके चलने का औरा ही बता देता है आप कैसे चल रहे हो, पूछने का तो मतलब ही नहीं बनता। ले पुष्पा, कैसी बातें करती हैं लोग भी ना। काटेंगे तो नहीं, क्यों काटेंगे भाई, क्यों काटेंगे? आप आराम से जाओ, नहीं काटेंगे, क्यों काटेंगे? ये नहीं काटते है ना भाई, हम क्यों काटेंगे? ओफो, हम नहीं काटते, हाँ ना, हम तो अच्छे बच्चे हैं, हम क्यों काटेंगे? आंटी आपको कैसी बात करती है आंटी भी, है ना शेरा? क्यों काटेंगे? आपको काट के क्या मिलेगा उनको, ये बताओ, क्या मिलेगा आपको काट के? आपको काट के क्या मिलेगा, ये बताओ। ये देखो, इन्होंने यहाँ छोटी सी अपनी जगह बना रखी है दोनों ने। आए आए, दोनों बहनें बैठी हुई हैं बेंच के नीचे। कितना सुकून मिलता है इनको खाना खिला के। मैं इनको खाना ना खिलाऊं ना तो मुझे ना चाय हजम नहीं होती, मेरा दिमाग बहुत ख़राब हो जाता है। मैं इनको खाना ना खिलाऊं तो, सच बता रही हूँ। बेला, इसको खिला दूँ पहले बेटे, इसको चोट लगी हुई है पैर में ना। दोनों बहनें बैठी हुई हैं देखो बेंच के नीचे। प्यार देखो दोनों बहनों का, ये देखो। ले बेटे, खा लो, जल्दी जल्दी खा लो, फिर खाना खा के सो जाना, ठीक है? आई क्लोज कर। नो पुष्पा,
पानी गिर जाएगा, ढक्कन नहीं लगा हुआ उस पे। रुक जा बेटे, रुक जा। ये रहा ना पानी, अभी इसमें से पी ले, थोड़ा सा पीना है तो। हाँ शेरा देखो चीजी देती हूँ। ओ गिर गया ले। ये रुक जा पुष्पा, ढक्कन ही नहीं है ना इसका, ढक्कन गुम हो गया पानी का। अभी डालती हूँ उसमें, साफ करके डालूंगी। रुक जा, वो पानी गिराए जा रहा है बार बार। रुक जा बेटे, कहाँ से लाऊंगी मैं, इतनी दूर से पानी भर के लेके आती हूँ घर से, पता थक जाती हूँ मैं भी। वो देखो अच्छी खासी बैठी हुई थी उसके पानी के चक्कर में पुष्पा के, और वो चली गई है उधर। वो देखो उधर जाके बैठ गई है क्यारी में। अब ये खा लेंगे, रात को वैसे इतनी बारिश आई है। अभी दे रही हूँ शेरा, दे रही, मेरे बैग में और है बेटा, अभी मम्मा दे रही है। वो देख बेटा नीचे गिरा, ये क्या गिराया? चोटें इतनी लगी पड़ी हैं इनको, पता नहीं कहाँ कहाँ से इनको कोई मारता है, ये आपस में लड़ते हैं, इनके इतने चोटें लगी पड़ी है। मैं क्या करूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ, मम्मा क्या करे। ये मैंने दूध डाल लिया डब्बे में। ओफो, ये $1 ले शेरा। क्या है मुंह में क्या है, क्या है? क्या हुआ है? क्या हो गया है? हाँ सुधरना है नहीं, सबसे गुस्से में बात करता है। ये ले और ले। मैं
मैं इतनी परेशान हो गई हूँ ना अकेले। एक तो ये बच्चा खाता नहीं है ज़्यादा ढंग से, थोड़ा थोड़ा खाता है, बहुत थोड़ा थोड़ा, ठीक है। अकेले ना बिल्कुल बावली हो जाती हूँ मैं। इतना काम, बच्चे इधर से उधर भाग रहे होते हैं, इनके पीछे पीछे भागो ऐसे सड़कों पे। पता है मजाक थोड़ी है, आप करके देखो, 4 दिन में हवा निकल जाएगी। करके देखो आप, क्योंकि ना जब तक आप खुद नहीं करोगे ना तब तक आपको पता भी नहीं चलेगा करते कैसे हैं। जब करोगे ना और फिर 4 दिन में ही छोड़ दोगे, 4 दिन में क्या, आप तो एक ही दिन में छोड़ दोगे कि हमारे बस का नहीं है। समझ रहे हो, आप ये करोगे कि हमारे बस का नहीं है भाई, हम ये कर सकते हैं ये, और कोई नहीं कर सकता। जिस तरह से मैं करती हूँ ना, इस तरह से कोई नहीं खिलाता खाना। मैं ही खिलाती हूँ इस तरह से खाना, और कोई नहीं खिलाता जिस तरह से मैं खिलाती हूँ। करके देखो अकेले, दिमाग ख़राब हो जाता है। लेकिन फिर हमें अपने दिमाग को समझाना पड़ता है, मन को कंट्रोल करना पड़ता है। सारा खेल ही मन का है, सारा खेल ही मन का है। मन को कंट्रोल नहीं करोगे तो कर ही नहीं पाओगे ये काम। धैर्य रखना पड़ता है, हर काम में पेशेंस चाहिए। इस काम में तो बहुत ज़बरदस्त पेशेंस चाहिए। ज़रा सा बच्चा आपको काट ले, ज़रा सा आपको बाइट कर दे, आप तो हल्ला मचा दोगे। ऐसे थोड़ी होता है। आपकी जो बॉडी लैंग्वेज है वो आपकी अच्छी नहीं है तो फिर क्या होगा, सोचो क्या होगा। सोचा है कभी? आपकी बॉडी लैंग्वेज अच्छी नहीं है तो फिर तो कुछ नहीं हो सकता ना। अब बच्चे पता नहीं कहाँ चले गए हैं, जिनको दूध पिलाना है। और ये देखो, ये मैं लेके खड़ी हूँ, ये दूध का कटोरा हाथ में। यही काम रह गया मुझे बस सारा दिन। वहाँ सब खेल रहे हैं, छोटे बच्चे गायब हुए पड़े हैं, पता नहीं कहाँ चले गए। अभी तो इधर ही थे, पता नहीं किधर गए हैं। अच्छा वो रहे उस साइड पे, वहाँ ले जाके देखती हूँ खाएंगे। डस्टबिन तो गायब हो गया इधर से। गब्बर भी इधर ही होगा। तुम लोग कहाँ मेरे पीछे पीछे आ रहे हो? ये देख लो, जहाँ मैं जाऊंगी वहीं चले आते हैं ये। जहाँ मैं जाती हूँ वहीं चले आते हो। उसको चोट लग गई है और वो सब खेल रहे हैं मैच, छक्का चौका। पुष्पा ले, ये पकड़, जल्दी पकड़। बहुत मारूंगी बेला, बहुत मारूंगी। ये देखिए जरा, शेरा तू क्यों घुस रहा है बीच में? तू क्यों घुस रहा है बीच में? तू क्यों घुस रहा है? तू क्यों? ला दे मेरा डब्बा वापस कर, तू चल दे डब्बा दे। हट पीछे, डॉलर को दे दे। गई, कैच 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 कर ली, कैच कर ली। कोरस की बॉल है, वो पतले से लड़के ने कैच कर ली। इसमें ना फिटनेस की ज़रूरत होती है मैच में। दिखाई दे रहा है? दे रहा है। अभी वो बॉल मारेगा, देखते हैं कैसी मारता है। डॉलर ले, डोलू ले रोटी, डॉलर ले। आउट।
आउट हो गया। ये देख लो, ये हर जगह पहुंच जाते हैं मेरे साथ साथ। ले ले, ये किसने गिराई है? ये किसने गिराई है? हाँ। बस अब मैं जा रही। देखो इसको चोट कितनी लगी हुई है पुष्पा के मुंह पे। पुष्पा के मुंह पे लगी है चोट। अब मैं जा रही, खेल रही है यहाँ पे, ठीक है। बारिश होने से थोड़ा सा मौसम में फ़र्क पड़ गया, ठंडक है थोड़ी सी, पर धूप भी बहुत तेज़ है। अब मैं उठा रही हूँ अपना डब्बा और अब मैं जा रही हूँ घर। ये रहा मेरा डब्बा। शेरा मैं जा रही हूँ, ठीक है, ध्यान रख लियो सबका। और ये बेला और ये रे बच्चे, ये सब खेल रहे हैं, ठीक है जी। खाना मैंने दे दिया दोनों को। बच गए। गबू गबर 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 बच्चा, गोगो बच्चा। मम्मा जा रही है, ठीक है, ठीक है, जाओ। बेला को देख, कैच ही नहीं किया किसी ने। मैच खेलना है, जाओ उनको बोलो तुम्हें भी खिलाएंगे मैच। तुम बॉल पकड़ के लाओगे, ठीक है। डॉलर डोलू जा। धूप चली गई। उखाड़ दिया। चलो भाई, मैं तो जा रही हूँ घर। ये सब लोग खेल रहे हैं। चेकिंग शुरू हो गई है अब गब्बर की। वो देखो काई पोछे कहाँ गई? वो गई बॉल पीछे। वो देखो, वो उठाने के लिए गया है बंदा। ये देखो, ये देख रहे हो ये क्या हो रहा है? ये क्या कर रहा है पुष्पा? दिमाग ख़राब हो गया पुष्पा का। मेटिंग कर, ये देखो, देख रहे हो कैसे मेटिंग करने में लगा पड़ा। ये देखो, ये देख रहे हो, छुटके छुटके से है नहीं। ये देखो रहो, ये देखो इसको, ये देखो क्या कर रहा है। ये देख रहे हो, ये देखो पुष्पा को बावला हुआ पड़ा है। वो देखो उसकी टांग खींच रहा है। टांग खींच रहा है उसकी। बहुत मारूंगी पुष्पा। नो पुष्पा, नो नो। लैला को परेशान मत कर। ये क्या खा रहा है मुंह के अंदर? गब्बर क्या खा रहा है? दिखाइए जरा, मैं अभी देखूं क्या खा रहा है। दिखा, क्या है? क्या है मुंह में? ओ पत्थर। निकाल निकाल मुंह से बाहर निकाल। चुन्नी छोड़, दिखाइयो। निकाल मुंह से बाहर, उसके अंदर से पत्थर खा रहा है। तेरी माँ मर गई है, पत्थर खाएगा तू। निकाल निकाल इसको। चल अब मैं जा रही हूँ। मारूंगी मैं, पत्थर मत खाइयो। चल रूठ मत, मैं आ रही हूँ अभी, रात को फिर आऊँगी। वो गई बॉल उनकी, अभी मेरे को ही लग जाती। बच गई मैं, नहीं तो मेरे को ही मार देते ये तो।
यहाँ पर क्या हो रहा है ये सीन। हम क्या बोलते हैं किसी को? हमने आज तक किसी को नहीं बोला। फोन करा कर फोन करा पता क्या करा जब तो दिक्कत होती है ना हमको। पर आ रही हो कहाँ पर? हाँ चश्मा ले रहे हैं ये तो मुझे फ़ोन करके बता दिए तो दिक्कत हो